आपको बनाना सिखा रहे हैं मीठा। मीठे के लिए हमें चाहिए होगा दूध, जो कि हमने हाफ केजी लिया है। 2 टेबलस्पून कस्टर्ड चाहिए होगा। 2 टेबलस्पून हमने कस्टर्ड लिए हैं और उसको दूध में अपने एक मिक्सचर बना लेना है। मिक्सचर को अब हम दूध में शामिल करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। बनाएंगे चीनी का शीरा। उसके लिए हमने पानी लिया है 1 कप और अब इसमें हम चीनी शामिल करेंगे। आप इतनी डाल सकते हैं जितनी आपको हस्बे जायका, जितनी मिठास आप करना चाहें। तेज अगर आपको पसंद है तो आप तेज कर लें, हल्की डालना चाहें तो आप हल्की भी डाल सकते हैं। शीरे का पानी हमारा पक रहा है, आप देख रहे हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। स्लाइस लिए हैं ब्रेड के और इसके लिए हमें चाहिए होंगे पिस्ते, जो कि हमने काट लिए हैं। ब्रेड को हमने टोस्टर में सेक लिया है और इनको हल्का सा आप जो है गोल्डन ब्राउन सा टच दे दें और जैसे ये सिक जाएं तो आप इनको फिर हाफ कट करके एक बाउल में रख दें जिसमें आप मीठा बना रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे शीरा। शीरे को आप अच्छे तरीके से डाल लें पूरा ब्रेड के ऊपर, क्योंकि इसमें जो मिठास होगी वो शीरे के पानी की ही होगी। कस्टर्ड में कोई मिठास नहीं है, वो बिल्कुल फीका है। ठीक है, ये हमने शीरा डाल लिया है। अब हम इसमें कस्टर्ड डालेंगे, जो कि बिल्कुल फीका बनाया था हमने। कस्टर्ड को आप ऐसे फैला दें। अब हमने इस कस्टर्ड डाल दिया है। अब आप इसको थोड़ा सा ऐसे हिलाएं ताकि ये सेटल हो जाए। सेटल होने के बाद अब हम इसमें पिस्ते बादाम शामिल करेंगे। ऊपर से गार्निश कर दें आप पिस्ते बादाम। पिस्ते बादाम हमने शामिल कर दिए हैं। 1 घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रखेंगे और जब ये ठंडा या चिल हो जाएगा फिर हम इसे खाएंगे। बहुत ही मज़ेदार लगेगा। डबल का मीठा तैयार हो चुका है, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। ये बहुत सिंपल सी रेसिपी थी, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाई गई है। ये आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की होती है। और मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।